उठाओ चाचा उठाओ बाल्टिया। उस्ताद जल्दी काढू अरे देख फसाई के बाऊ इतना जल्दी हमरे लगा जी। अरे खसिया नहीं रुका था पता नहीं कौन खांसी हो तू दवाई लेने। अरे वहाँ कहाँ गए बाऊ? अब तो किधर है? अरे यार तो कौन खांसी में 3-4 दिन से सही नहीं हुआ था। और क्या लावे बताओ। अरे आगे जल्दी आओ। अरे उतार वहाँ फंस गए बाऊ उतार उतार। नौकरी घोड़न चिप गया पूरी तरह फंस गए। अरे उतार बहुत और कमन खांसी। खांसी का हाल थोड़ा खराब है डोकरे। उस्ताद दब गया बीचों बीच। अरे तब उतरना है कहाँ चला गया बाऊ? रुक जा वहीं रहे। बाप रे कारीगर तुम मारिया हो। ए ए ए उतर नीचे। अरे हम ऊपरा बलाए का नीचे भागी गए भाई यार भाई अगर किसी को खांसी है तो कोई काम पर मत जाए भाई। कैसे उतर बे? उतर उतर हाँ उतर उतर छोड़। अरे बाप हो गाड़ी में चटाई गई। पूरा हाल है बाप। बाहर मत छोड़ी आई। गए चाचा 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 अरे गए नीचे वहाँ का हाथ में रखो यार तू। गाड़ी वाली रेटे छोड़ो यार भाई माफ करिए भाई। तुम्हें कौन जरूरी होकर ऊपर आ जाए के? अरे हम जानत रहन रे। अरे जानन नहीं रो 76 लगाई दे तो गणिया उड़िया फाड़ जाए पूरा जिंदगी जली। ये तरतीन से नाम सजा लकड़ियां ले रहा है क्या चाहिए देखिए कौन है वो कहाँ से वो आया। तबला